हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए कुछ ऐसे फ़नी मीम साउंड्स लाया हूँ जो आप आपके वीडियो में इस्तेमाल कर सकते हो। तो अगर फ़नी वीडियो बनाने की कोशिश कर रहे हो या प्लानिंग कर रहे हो तो आप ये साउंड इफ़ेक्ट्स आपके फ़नी वीडियो में इस्तेमाल कर सकते हो। तो चलिए मैं आपको साउंड इफ़ेक्ट्स बता देता हूँ। तो यहाँ पे उसके लिए आपको अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है और यहाँ पर मैंने एक लिंक पहले से कॉपी करके रखी है, वो मैं यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। और ये लिंक आप टेंशन मत लेना, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। तो आप जैसे ही उस लिंक पर क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर सीधी साउंड इफ़ेक्ट्स मिल जाएगी। तो यहाँ पर कुछ 20 जैसी साउंड इफ़ेक्ट्स है, वो आप वहाँ से चेक करके डाउनलोड कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं पहली वाली आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे लिखा हुआ है अफ्रीकन लाफिंग, तो यहाँ पे देख लेते हैं। तो यहाँ पे एक ये वाली है, फिर यहाँ पे बीप वाली, तो ये भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे ये भी एक साउंड इफ़ेक्ट है, फिर यहाँ पे क्रिकेट्स वाला भी है। फिर यहाँ पे और भी बहुत सारे साउंड इफ़ेक्ट्स है, वो यहाँ पर आप तरह तरह के हैं, आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये भी एक साउंड इफ़ेक्ट था। बहुत सारे साउंड इफ़ेक्ट है, आप जैसे लिंक पर क्लिक करोगे आप सभी साउंड इफ़ेक्ट्स को डाउनलोड कर सकते हो। तो डाउनलोड करने के लिए आपको कोई भी अगर आपको डाउनलोड करना है साउंड इफ़ेक्ट, उसके लिए आपको 3 डॉट्स पर क्लिक कर देना है, ओपन इन न्यू विंडो पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपके सामने आपके गूगल ड्राइव का अकाउंट मांगेगा, तो आपको सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे ओके कर देना है। फिर यहाँ पे ये आपका डॉक्यूमेंट आपके गूगल ड्राइव में ओपन हो जाएगा। फिर यहाँ पे आप देख सकते हो ऊपर आपको 3 डॉट्स का ऑप्शन देखने मिल जाएगा। फिर यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पर आप देख सकते हो डाउनलोड का ऑप्शन आपको देखने मिल जाएगा। तो आप जैसे ही डाउनलोड पर क्लिक करते हो तो ये डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये डाउनलोड हो चुका है। तो आप ऐसे करके सभी मीम्स के साउंड इफ़ेक्ट्स को यहाँ पर डाउनलोड भी कर सकते हो और आपके वीडियो में इस्तेमाल भी कर सकते हो। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना और अभी तक मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दो।